कभी शांत रहकर खुद से 7 सवाल करो। 1. उम्र कितनी हो गई है? 2. अगले 5 सालों में कहां होगे? 3. तुम अपने करियर के लिए क्या कर रहे हो? 4. भविष्य के लिए क्या सोच है आपकी? 5. क्या आपकी 10,000 की भी वैल्यू है? 6. करो आलस, चलाओ फोन, मत पूछो खुद से सवाल। कुछ दिनों बाद 12 घंटे बिना छुट्टी लिए काम करोगे तब एहसास होगा। 7. अगर खुद को बदलना है तो हमें फॉलो करें। यकीन मानो 30 दिनों में आपको बदल दूंगा।